बार बार सर्दी, खांसी या गला बैठ रहा है? सीजन बदलते ही बीमार पड़ जाते हो? ये देसी नुस्खा जान लो। फायदा नंबर 1, ये देसी काढ़ा सर्दी और नाक बहने में फास्ट रिलीफ देता है। फायदा नंबर 2, खांसी को कंट्रोल करता है और चेस्ट को आराम देता है। फायदा नंबर 3, गला दर्द, खराश और ड्राइनेस कम करता है। फायदा नंबर 4, बॉडी की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। फायदा नंबर 5, माइल्ड बुखार और सीजनल वीकनेस में सपोर्ट देता है। बनाने के लिए पानी में तुलसी, अदरक और काली मिर्च उबालकर पिए, दिन में 1 से 2 बार। ऐसे ही सेफ सीजनल नुस्खे के लिए वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब करो।